दोस्तों आज जो है आपको लाइव टाइपिंग करके दिखाएँगे पहली बार कि मेरा टाइपिंग स्पीड कितना है। वैसे एक पहले काफ़ी ज़्यादा था, अभी धीरे-धीरे बहुत कम हो गया है। तो मैं फिर भी दिखाने का कोशिश करूँगा कि कितना मेरा टाइपिंग स्पीड है और कैसे आप लोग जो है इंक्रीज़ कर सकते हैं। ख़ास करके अभी सीआरपीएफ़ का टाइपिंग भी है और फिर मिनिस्ट्री का जितने भी हैं बीएसएफ, एसएसबी, आईटीबीपी किसका कैसा रहेगा, बहुत डिटेल से बताएँगे, बहुत मज़ा भी आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले और फिर बाद में बात करेंगे जब फाइनली इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। अभी जो 2 मिनट का मैं टाइपिंग करूँगा, उसके बाद जब रिज़ल्ट आ जाएगा तो मैं आपको फिर बताऊँगा कि किसमें ये फ़ायदे होंगे और किसमें आपको नुकसान होगा, किस टाइपिंग टेस्ट में। सबका अलग-अलग सारा चीज़ होता है। तो चलिए देखिए शुरू से। फाइनली दोस्तों जो है टाइपिंग कंप्लीट हो गया है और अभी आपको हम पूरा स्पीड इसमें दिखाने वाले हैं कि कितना स्पीड आया है और ये कहाँ कहाँ पे आपको फ़ायदा होने वाला है। तो आप इसमें सबसे फर्स्ट देख रहे होंगे नेट स्पीड जो आया है वो 55 वर्ड पर मिनट है, यानी कि नेट स्पीड जो मेरा है वो 55 का स्पीड है। और ग्रॉस स्पीड जो टोटल मतलब ग्रॉस जो एकदम डायरेक्ट जो स्पीड किए हैं वो स्पीड है इसमें 63, जो कि आपने देख रहे हैं। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि आप जो देख रहे हैं इसमें 90.91% एक्यूरेसी है। तो इसमें सब चीज़ में आप पास हैं, बीएसएफ में, सीआईएसएफ में, आईटीबीपी में, एसएसबी में, सब में पास हैं। लेकिन सीआरपीएफ में यहाँ पे फेल हो जाएंगे आप। तो इसको इस एक्यूरेसी को आप 95 करना पड़ेगा। बेशक स्पीड आपका 35 आ जाए या 40 आ जाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कॉमेंट्स में ज़रूर